नीचे सर्कस का तंबू चमकता है, जो हंसी और तालियों की आवाजों से भरा है। गज्जू लाल टोपी और जैकेट में एक छोटा हाथी घबराहट से स्पॉटलाइट में कदम रखता है। तेज संगीत बजता है, क्योंकि गज्जू का उत्साह चमकदार मंच पर उसके डर से लड़ता है। गज्जू की सूंड खूबसूरती से एक रंगीन गेंद उठाती है। एक चंचल उछाल से मंत्रमुग्ध सर्कस दर्शकों से आह निकलती है। बूम बूम। गज्जू एक पैर पर खड़ा है, आश्चर्यजनक सुंदरता के साथ घूमता है। बड़े शीर्ष के नीचे संतुलन और कौशल का एक सिम्फनी। एक छोटे से स्टूल पर बैठा, सम्मानजनक अभिवादन में सूंड मुड़ी हुई, गज्जू जोरदार तालियों में आनंदित होता है, नए आत्मविश्वास का अनुभव करता है। गज्जू एक सर्कस स्टार स्पॉटलाइट के नीचे मुस्कुराता है। उसकी आंखें चंचल शरारत से चमक रही हैं। वह अपने प्रशिक्षक को गहराई से झुकता है। कोमल प्रकाश में सम्मान और स्नेह का एक इशारा। कन्फेटी गिरती है, गज्जू पर उत्सव की जीवंत बौछार करती है।